ख़राब हो गया है। मतलब यहाँ में जो पिस्टन होता है ना गाइस, पिस्टन मतलब उस 27,414 मेन चीज़ मतलब ये सेंस सब गंदा हो गया। इंजन वाला लगाएगा, ये छोटा वाला बच्चा, छोटा वाला बाबू लगा रहा है मेरा मैकेनिक जो। गुलाबी नैना तुर नैना। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल अगेन। एंड आज कहीं पर मोटर ब्लॉग करने के लिए नहीं जा रहा हूँ गाइस। तो मतलब आज मेरा बाइक में कुछ खराबी है, तो वो सब कुछ ठीक करने के लिए जा रहा हूँ। एंड वो सब मैंने बजाज सर्विस सेंटर से लिया हुआ है सब कुछ, मतलब जो। एंड वो सब मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ गाइस, तो यू कैन चेक इट आउट। मतलब मेरा जो ये चेंज पॉकेट है ना, वो चेंज पॉकेट बहुत आवाज़ दे रहा है, इसको चेंज करने के लिए जा रहा हूँ। एंड कुछ प्रॉब्लम है, मतलब लाइट का भी प्रॉब्लम है, वो सब भी कुछ ठीक करने के लिए जा रहा हूँ। एंड ये मतलब ओरिजिनल पार्ट्स है गाइस, तो आप लोगों को एक बार दिखा देता हूँ मैं ओरिजिनल पार्ट्स। ये हो गया एयर फिल्टर गाइस, तो मतलब जेन्युइन पार्ट्स से है ये एयर फिल्टर। मतलब ये इसका प्राइस है 82। एंड और भी सारा कुछ बहुत चीज़ है। मतलब ये मेरा जो फ्रंट डिस्क है ना गाइस, मतलब ये मेरा जो फ्रंट डिस्क है गाइस, मतलब इसका ये पूरा मतलब ये पीस के मतलब ख़राब हो गया है। मतलब यहाँ में जो पिस्टन होता है ना गाइस, पिस्टन मतलब उसका लोवर को चेंज करेगा शायद, मतलब इसलिए मतलब मैंने वो चीज़ लेकर आ गया। एंड मतलब ऐसे घुमाने से मतलब चक्का जो है पूरा जाम हो जाता है गाइस। एंड ये मतलब फाइजर का लोवर, मतलब ये इसका जो ये सब होता है ना गाइस, तो इसका ये लवर लेकर आया है, उसको भी चेंज करेगा। एंड फाइजर का थोड़ा साउंड देता है ना, तो इसलिए मतलब वो। एंड ये सेम है मतलब इसका। और ये पिस्टन का प्राइस जो है ये कितना होगा, ये 118। एंड ये लवर का प्राइस जो नंबर ये 55 से है, मतलब ये 55 के है। ये ब्रेक पैड पीछे का भी और आगे का भी, इसका प्राइस जो है मतलब इसका प्राइस ये रियर का है 248। एंड ये फ्रंट का जो है 147 और सॉरी 177 है गाइस। और मेन चीज़ मतलब ये है मेन चीज़, मतलब ये सेंस पॉकेट, इसको चेंज करना होगा, क्योंकि मतलब गाड़ी जो है बहुत मतलब 27,000 चल गया है गाइस। और इसका प्राइस जो है, इसका प्राइस 1923 रुपीज़, मतलब कुछ डिस्काउंट में मिल गया है, बजाज का जेन्युइन है। एंड ये रहा। और किलोमीटर कितना चला है गाइस, पूरा टोटल किलोमीटर एंड 27,414। तो अभी ये सब है, तो ये सब ठीक करने के लिए जा रहा हूँ गाइस। मतलब पास में एक टाउन में एक दुकान है, वहाँ पर जा रहा हूँ। एंड चलते हैं गाइस। मतलब जैसे कि मतलब वहाँ पर जाते हैं और सेंस करने का वो मतलब जितना हो सके उतना वीडियो बनाएगा और आप लोगों को दिखाएगा गाइस। तो लेट्स गो। 2000 years later. ओके गाइस, तो मतलब हम लोग यहाँ पर आ गया और पहुँच गया अभी, दोस्त की शॉप पर पहुँच गया। अभी ठीक करने वाला है अभी दोस्त जो, तो यहाँ पर लग रहे हैं अभी गाड़ी, सब कुछ खोलेगा। तो आप लोगों को धीरे धीरे दिखाता होगा क्या क्या करता हो। अभी ये जो सेंस पॉकेट खोलने का कृपया कर रहे हैं गाइस। ये मेरा सेन खोल गया गाइस। ओके गाइस, तो मतलब यहाँ पर मेरा जो है ये टूट गया है, मतलब इसका जो ट्रैक है ना ये टूट गया है गाइस। ओके गाइस, तो ये खोल लिया। और ये था मतलब होल जो मतलब बाइक से आया था, ये थोड़ा भास हो गया, मतलब बेन हो गया गाइस। ऐसे अच्छे से देखने से मतलब पता चल जाता है, तो ये थोड़ा सा बेन हो गया, इसलिए चेंज कर रहा हूँ। अरे गाइस, ये मतलब न्यू लग गया है, ये मैकेनिक है मतलब छोटा बाबू जो। ये मतलब नया जो है वो लग गया है, पुराना वाला ये पूरा ख़राब हो गया है। मतलब इसका दांत जो है ना, दांत मतलब घिस के टूट गया है। आप लोग देख सकते हो गाइस, ये चेक कीजिए आप लोग। ओके गाइस, तो मेरा चक्का लग गया इस पर। अभी चेन नहीं है, चेन लगाना बाकी है।
नया नया माल है, अभी चलाने का मजा ही कुछ और होगा गाइस। तो मतलब गाइस मेरा जो आगे का चक्का था ना, मतलब व्हील था उसका, मतलब बहुत ये ब्रेक जो है बहुत टाइट होकर रहता था और चक्का बहुत जाम होता था। तो मतलब ये चेंज कर रहे हैं अभी। ये गिर गया। नया माल जो है वो यहाँ पर है, अभी चेंज कर रहे हैं, ये सब लगाना पड़ेगा वहाँ पर, तो मेरा चक्का फ्री हो जाएगा। मतलब मेरा न्यू एयर फिल्टर लग रहा है अभी। पुराना वाला कहाँ गया? ये पुराना वाला था, पुराना वाला गंदा हो गया, ये सब गंदा हो गया, अभी न्यू वाला लगाएगा। ये छोटा वाला बच्चा, छोटा वाला बाबू लगा रहा है मेरा मैकेनिक जो। तो गाइस मतलब ये ब्रेक पैड का हालत कुछ इस तरह है, मतलब इतना भी नहीं घिसा था, थोड़ा खींच गया था, क्योंकि ये नया लगा रहा है ना, तो फिर इसको भी चेंज ही कर देता है गाइस। और ये पुराना वाला, ये था, ये पुराना वाला। सेन लग गया, अभी चलाने का मजा ही कुछ और होगा गाइस। Two 2,000 years later. गाइस आप लोग यहाँ पर चेक कर सकते हो, मतलब इतना लंबा गाड़ी यहाँ पर घूम नहीं पा रहा है, जैसे भी लेकर आया ऐसे। गाइस मतलब 220 का एक ही चीज़ प्रॉब्लम देता है वाइजर, तो इसलिए मतलब ये लबर जो है, मतलब वो नया लबर लगा रहा हूँ मैं। ओके गाइस, तो वीडियो को यहीं पे करते हैं। इन वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, और मेरे चैनल में नए हो तो मतलब सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना गाइस, क्योंकि मेरा बाइक जो है वो ठीक तरह से बन गया, मतलब हो गया। ये चेन भी लग गया, मतलब अभी कुछ प्रॉब्लम नहीं है, और आगे का भी प्रॉब्लम सॉल्व हो गया गाइस। तो वीडियो को यहीं पे करते हैं इन गाइस, तो बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में गाइस। गुलाबी नैना तुर नैना तुर नैना नैना।